हेलो यूट्यूब फैमिली। जैसे ये हमारी 2.5 महीने की गुड़िया है, इसको थोड़ा सा गला ख़राब है, थोड़ी सर्दी लगी, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। तो क्या हम इसको कर सकते हैं? आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए, बिकॉज़ कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। तो आई नो कि हमारी यूट्यूब जो ऑडियंस है वो काफ़ी समझदार है, जो बच्चों को सँभाल रही है, जिनने केयर कर ली है। तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बिल्कुल बताइए कि हम क्या कर सकते हैं घरेलू नुस्खे, जिसमें हम इसको मेडिसिन देना नहीं चाहते हैं। तो इतनी क्यूट सी बच्ची है। थैंक यू सो मच बोल दो।